बदलते मौसम में हर छोटी छींक और खांसी पर कफ सिरप पीना बंद कर दीजिए। ये 4 कुदरती चीजें किसी भी महंगी दवा से 10 गुना ज्यादा असरदार हैं। 4-5 तुलसी के पत्तों का रस, आधा इंच अदरक का रस, 4 से 5 काली मिर्च के दाने और एक छोटी पीपली, इन सबको साथ में पीसकर मिला लें। इसे इस्तेमाल करने के लिए इसमें थोड़ा सा शहद जरूर मिलाएं। इसे दिन में 2 से 3 बार लें। पहला, ये छाती में जमे जिद्दी बलगम को ढीला करके बाहर निकाल देता है। दूसरा, ये फेफड़ों की अंदरूनी सूजन को खत्म करके उन्हें फौलाद जैसी ताकत देता है। जुकाम और जकड़न तो पहले ही दिन से गायब होने लगेंगी। केमिकल वाली दवाइयों से अपनी फैमिली को बचाएं और इस देसी नुस्खे को आजमाएं।